जब आप जान जाएंगे कि लोग मृतकों को कितनी जल्दी भूल जाते हैं, तो आप लोगों को प्रभावित करने के लिए जीना बंद कर देंगे, क्योंकि ये दुनिया तालियां भी देती है और कुछ ही समय बाद चुप भी हो जाती है। आज जो आपको सिर पर बैठाते हैं, कल वही आपको पहचानने से भी इनकार कर देते हैं। इसलिए अपनी ज़िंदगी दूसरों की राय पर मत छोड़िए, अपने लक्ष्य और अपने आत्मसम्मान के हिसाब से जिए। जो व्यक्ति खुद के लिए जीना सीख लेता है वही सच में शांत रहता है, क्योंकि